पहुंच चुके हैं बंदरगाह से निकलकर और ये हमारी बंदरगाह पर लगाओ जल्दी, दूसरे बंदरगाह पर पहले मछली छुड़ाएंगे। मछली भी छुटाया जाए जल्दी इसको। नहीं बेला छूटी गई, चलो अल्लाह करम से मत छूटी गई। हाँ ये देख लीजिए मछली जिस तरीके से चल रही है, पूरा एकदम भर भारी भरकम से और जाल पूरा फंस चुका है। इसके नीचे भी है सोनू। यहाँ पर बानी है। हाँ तुमने कुछ किया क्या इसको? नहीं, यहाँ पर एक मछली है। हाँ यहाँ है ना, रीजन से है। हाँ जिस हिसाब से आप बता रहे हैं। बाहर तू है तो लो है कि नहीं?